वेलकम दोस्तों, आज हमारे पास रॉयल इनफील्ड आई है और आपको बताते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट था। इसकी जो मैग्नेट टापे की पैकिंग थी वो ख़राब हो चुकी थी, तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना था। इसके अंदर सर्विस करनी थी और एक मैग्नेट टापा पैकिंग डालनी थी। आप देख सकते हैं ये मैग्नेट टापा की पैकिंग है, ये हमें इसमें डालनी है। बाकी मैं आपको ज़रूरी चीज़ बता देता हूँ कि ये ऑयल पंप रिंग जो आप देख रहे हैं, ये रिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप मैग्नेट टापा खोलते हैं गाड़ी का, तो ये रिंग का ध्यान रखना कि ये यहाँ से निकलनी नहीं चाहिए। अगर आप ये भूल गए लगाने तो आपकी गाड़ी सीज हो जाएगी, हेड के अंदर मोबिल नहीं पहुँच पाएगा। और आपको मैं बता दूँ, ये कनेक्ट होती है हमारे मैग्नेट टापा में जो ऑयल फ़िल्टर बॉक्स होता है उसके अंदर। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा जो आपको सुराख दिख रहा है बिल्कुल यहीं जो आपकी वो रिंग है वो लगेगी बुलेट की। तो आपको इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर ये यहाँ से नहीं लगेगी, इसके अंदर गैप बन जाएगा और गैप बनने की वजह से जब ऑयल फ़िल्टर हमारा पंप करेगा ऑयल, तो ऑयल पंप सीधा ऑयल फ़िल्टर के पास नहीं पहुँचा पाएगा और उसकी वजह से इस सुराख की मदद से हेड के अंदर जो ऑयल है, ऑयल नहीं बचेगा और हमारे जो हाइड्रोलिक पंप वगैरह है वो सब ख़राब हो जाएंगे। तो आप जब भी गाड़ी का चेन से डलवाते हैं तो पैकिंग और ये रिंग अच्छे से लगवाएं, इससे आपकी बाइक की लाइफ भी बढ़ेगी और गाड़ी का जो नॉइस है वो भी ख़राब नहीं होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आगे हम ऐसी वीडियो लेके आएंगे आपके पास।